ਕੌਮੀ ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁੱਲ 9776 ਕੇਸ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਪਟਾਰੇ ਲਈ ਰੱਖੇ ਗਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅੱਜ 4241 ਕੇਸਾਂ ਦਾ ਨਿਪਟਾਰਾ ਦੋਹੇ ਧਿਰਾਂ ਦੀ ਆਪਸੀ ਸਹਿਮਤੀ ਰਾਹੀਂ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅਤੇ ਸੈਸ਼ਨ ਜੱਜ ਗੁਰਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ ਰਾਹੀਂ ਕੇਸਾਂ ਦਾ ਨਿਪਟਾਰਾ ਕਰਵਾ ਕੇ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਅਤੇ ਸਸਤਾ ਨਿਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਪਿਆਰ ਭਾਈਚਾਰਕ ਸਾਂਝ ਵਧਾਉਣ ਲਈ, ਝਗੜੇ ਨਿਪਟਾਉਣ ਲਈ, ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਅਤੇ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣ ਲਈ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੰਡਰ ਦੀ ਬੈਨਰ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਆਨਰੇਬਲ ਮਿਸਟਰ ਜਸਟਿਸ TPS ਮਾਨ, ਐਗਜ਼ੈਕਟਿਵ ਚੇਅਰਮੈਨ ਪੰਜਾਬ ਲੀਗਲ ਸਰਵਿਸ ਅਥਾਰਟੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਦਾਇਤਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਲੁਧਿਆਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਅਸੀਂ 23 ਬੈਂਚ ਲੋਕਲ ਲਗਾਏ ਹਨ ਅਤੇ ਟੋਟਲ 11 ਬੈਂਚ ਸਬ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਜਿਵੇਂ ਪਾਇਲ, ਖੰਨਾ, ਸਮਰਾਲਾ ਅਤੇ ਜਗਰਾਓਂ ਵਿੱਚ ਲਾਏ ਹਨ। ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ ਦਾ ਬੇਸਿਕ ਮਕਸਦ ਕੀ ਹੈ? ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਝਗੜੇ ਖਤਮ ਹੋਣ, ਆਪਸੀ ਪਿਆਰ ਵਧੇ। ਅੱਜ ਸਮਾਜ ਇੱਕ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ 'ਚੋਂ ਲੰਘ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਗੁਆਂਢੀਆਂ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਗਲੀ 'ਚ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੁਹੱਲਿਆਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ। ਆਦਮੀ ਦਾ ਇੱਕ ਸੋਸ਼ਲ ਐਨੀਮਲ ਹੈ ਅਤੇ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀਣਾ ਆਦਮੀ ਦਾ ਇੱਕ ਮੇਨ ਧਰਮ ਹੈ। ਸਿਵਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਬਣੀ ਉਹ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਣੀ ਵੀ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੂਜੇ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਬੈਂਚਿਸ ਲਗਾਏ ਹਨ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਟਰਸ, ਚੈੱਕ ਬਾਊਂਸਿੰਗ ਮੈਟਰਸ, ਕੇਸਿਸ ਰਿਲੇਟਿੰਗ ਟੂ ਲੇਬਰ ਕੋਰਟ, ਮੈਟਰੀਮੋਨੀਅਲ ਡਿਸਪਿਊਟਸ, ਬੈਂਕ ਰਿਕਵਰੀ ਕੇਸਿਸ, ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਚਲਾਨਸ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਿਵਲ ਦੀਵਾਨੀ ਮੁਕੱਦਮੇ ਅਤੇ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਕੰਪਾਊਂਡੇਬਲ ਓਫੈਂਸਿਸ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਨੂੰਨੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਰਾਜੀਨਾਮਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਨੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਸਿਸ ਲਗਾਏ ਹਨ। ਅਤੇ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਆਸ ਹੈ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੁੰਗਾਰਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ ਕੇਸਿਸ ਲਾਏ ਹਨ। ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ 'ਚ ਕੇਸ ਜਾਂ ਲਗਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕੇਸ ਲਗਾਉਣ ਲਈ ਇੱਕ ਦਰਖਾਸਤ ਦੇਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਸਿੰਪਲ, ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਆਫਿਸ, ਮੈਡਮ CGM ਲੀਗਲ ਸੈਕਟਰੀ ਦੇ ਆਫਿਸ 'ਚ, ਅਤੇ ਜਾਂ ਉਸ ਕੰਸਰਨ ਕੋਰਟ ਕੋਲ। ਦੂਜੀ ਪਾਰਟੀ ਨੋਟਿਸ ਦੇ ਕੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਕੇਸ ਲਗਾਤਾ ਹੈ, ਦੋਨੋਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਆਉਣਗੀਆਂ, ਬੈਠਣਗੀਆਂ ਅਤੇ ਜੋ ਬੈਂਚ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ ਬੰਦੇ, ਇੱਕ ਸਮਾਜ ਸੇਵਕ ਅਤੇ ਇੱਕ ਵਕੀਲ ਅਤੇ ਜੱਜ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕ ਉਹਦੇ 'ਚ ਆਪਣਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਸਕਣ। ਫੈਸਲਾ ਕਰਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ? ਵੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਮੈਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੂਜੇ ਪਾਸਾ ਵੀ ਦੇਖੋ, ਆਲਵੇਜ਼ ਸੀ ਫਰੋਮ ਦੀ ਅਦਰ ਸਾਈਡ ਆਫ ਦੀ ਟੇਬਲ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੂਜਾ ਪਾਸਾ ਵੀ ਦੇਖੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜਾ ਸੌਖਾ ਹੋਏਗਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤਾ ਜਿਹਾ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਲਿਟੀਗੇਟਿਵ ਕੇਸਿਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਤਕਰੀਬਨ 2000 ਕੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਕੋਰਟ 'ਚ ਪੈਂਡਿੰਗ ਹਨ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ ਲਗਾਏ ਹਨ, ਅਤੇ 12 900 ਕੇਸਿਸ ਪ੍ਰੀ ਲਿਟੀਗੇਟਿਵ ਕੇਸਿਸ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਲਗਾਏ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੰਦਰ ਹੈ ਉਹ ਚਾਹੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਰਗ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਅਰਬਪਤੀ ਵੀ ਹੋਏ, ਕਾਨੂੰਨ ਮੁਤਾਬਕ ਉਹ ਸਾਡੇ ਪੈਨਲ ਐਡਵੋਕੇਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਰਕਾਰੀ ਖਰਚੇ 'ਤੇ ਵਕੀਲ ਲੈਣ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਰਟ 'ਚ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਇੱਕ ਪੈਨਲ ਲੋਇਰਸ ਉੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰਿਮਾਂਡ ਲੋਇਰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਵਕੀਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਰਿਮਾਂਡ ਲੋਇਰਸ ਦੀ ਉਹਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਬੰਦਾ ਅੰਦਰ ਜੇਲ੍ਹ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਉਸ ਤੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਵੀ ਤੂੰ ਲੀਗਲ ਏਡ 'ਚੋਂ ਵਕੀਲ ਲੈਣਾ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰੀ ਖਰਚੇ ਵਕੀਲ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਜੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਲੈਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਉਹਦਾ ਫਾਰਮ ਭਰਾ ਕੇ ਵਿਦਿਨ 2-3 ਡੇਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਵਕੀਲ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬੇਟਾ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ? ਕਿੰਨੇ ਬੜੇ ਕਿੱਥੋਂ?
कैश होगी या पेमेंट पई है तुम्हें हालांकि इन्हों लोक अदालतों के ज़्यादा लोग तो खुश ही दिखाई दते पर कुछ लोग कारपोरेशन नू कोसते भी नज़र आए जिन्हों का यह कहना सी कि नगर निगम उन्हों के नाँ के उत्ते झूठे चलान कट कट के भेज दिंदी है तो जिस कारण उन्होंने अदालतों के वार वार आने के लिए परेशानी होंदी है तो उन्होंने नगर निगम के वलों लगाए हुए झूठे जुर्माने भी भरने पैंदे ने। हालांकि इस बारे वॉइस ऑफ एशियंस की टीम ने उन्हां तमाम लोगों के नाल इस चीज़ का वादा भी किया कि आने वाले टाइम दे विच असी थोड़े सारे मामलों की अपने पत्रकारां दे कोलों तहकीकात करवा के थोड़ियां समस्यावां का सच जड़ा है वह वड्डे कानूनी अधिकारियों तक ते कारपोरेशन दे वड्डे अधिकारियों तक जरूर पहुंचावांगे। ਕਈ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਕੰਮ ਦਿਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਛੜਾ ਜਿਹਾ ਮਤਲਬ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ ਸਮਾਜ ਹੈ ਨਾ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਐਡਜਸਟਮੈਂਟ ਆਪ ਹੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਪੰਜ ਸਾਲ ਵਿਆਹ ਹੋਊ ਇਹ ਤਾਂ ਐਨੀ ਵੀ ਸੀ ਕਰਦੇ ਆਪਾਂ ਸੈਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋ ਜੀ ਕੰਮ ਦੇ ਕਰਕੇ ਜੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਰੋਟੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੀ ਵੀ ਨਵੀਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਜਾਣੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰਨਾ ਜੇ ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਆ ਤੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਵਿਆਹ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਤਾਂ ਇਹੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਵਿਆਹ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ 'ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਇਹ ਨਾ ਕਰੇ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ
मैडम जी मेरी प्रॉपर्टी बैंक से दिख मोड़ी थी, इन्होंने धोखे नाल रजिस्ट्री करवा ली बैंक के लोन के मेरे घर में पहुंचती थी। मेरे सूट फॉर इन्होंने पोजैशन मेडिकल मेंशन का सूट लाया भी ये पोजैशन से बैठा है, रजिस्ट्री साढ़े नाम से है कि यह पोजैशन जी बाहर दिखा है। ये कहता भी बैंक रजिस्ट्री सर इन्होंने लिया के जो बैंक का लोन पे हो गया इन्होंने दिखती। ये कहता भी मेरे भरा ने चोरी करके दे दी इन्हों लोन मैं लिया सी का। मैं चाहना भी मैं जेडे मेरे लोन के पैसे ने 10 लाख रुपया मैं मैम आप नाम हो जाओ। एक मिनट सर मैम प्लीज सर प्लीज मैडम भी मैम अगे हाँ जी। अज दियां लोक अदालतां दे विच बहुत सारियां इदां दियां दर्दनाक कहानियां सुनन नूं मिलियां, किते पति पत्नी दा डिस्प्यूट, किते परिवारिक डिस्प्यूट, ते बहुत ही किते गरीबी दी हालत सुन के अखां दे विच हंझू आ रहे सी। लेकिन ज़िला कानूनी अथॉरिटीज़ ने बहुत ही चंगे ढंग दे नाल दोने धिरां नूं प्यार दे नाल बिठा के उन्हां दा फैसला करवाउण दी कोशिश दे विच कोई भी कसर नहीं छड्डी, तां कि उन्हां तमाम अखां दे हंझू पूंजे जा सकन ते उन्हां तमाम चेहरियां दे उत्ते जिहड़े बुझ चुके सन उन्हां दे उत्ते मुस्कुराहट दुबारा लियांदी जा सके, ते इस कोशिश दे विच ओह कामयाब भी होए। प्यार जिन्ना वधेगा उन्ना तुसीं भी खुश रहोगे, तुहाडे दूजे गुआंढी भी खुश रहणगे, महल्ले वाले भी खुश रहणगे, शहर वाले भी खुश रहणगे। आपसी प्यार वधाओ, झगड़े मुकाओ, लोक अदालतां राहीं सस्ता छेती न्याय पाओ। जिहड़ा साडा समाज जो है वो एक नवे तरीके का समाज उभर के आ रहा है। बच्चों को पेरेंट्स लिए टाइम नहीं, पेरेंट्स को बच्चों लिए टाइम नहीं, हसबेंड को वाइफ लिए टाइम नहीं, वाइफ लिए हसबेंड लिए टाइम नहीं। एक दूजे को असी चाहते हाँ भी असी सब कुछ लै लीए, असी किसी कुछ देिए ना। जो तक साढ़े ये माइंडसैट चेंज हों भी साड़ा जन्म देने लिए होया, लैण लिए नहीं होया। जे असी दे गिव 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 की पॉलिसी अडोप्ट करा तो साड़ी एक्सपैक्टेशन भी घटनगियाँ, साड़ी एक्सैप्टेंस भी वधेगी, तो समाज झगड़े भी दूर होणगे। तो यही है भी आपस बेटा प्यो नूं देवे, प्यो बेटे नूं देवे, हसबेंड वाइफ नूं देवे, हसबेंड वाइफ हसबेंड नूं उहदे लई सब कुछ अपना समर्पित करे, तो उहदे नाल ही झगड़े खत्म हो सकदे आ, तो हो नहीं सकदे। सर अज्ज ज़्यादा किस टाइप दे झगड़े आए ने जी? सारे झगड़े बहुते मैट्रीमोनियल या बैंक रिकवरी चैक बाउंसिंग दे केसिस साडे कोल अज्ज आए हन, तो काफ़ी अच्छा रिस्पोंस मिलिया है। पर जो मैट्रीमोनियल डिस्प्यूट्स हन उहदे विच टाइम बहुत लगता है, क्योंकि लोक अदालत में थोड़ा टाइम भी घट होता है, जिसे एक्सरसाइज पहला भी हो जाए वो रिजल्ट वधिया आ जाते हैं। अज असी टोटल सारे लुधियाणा जिले में 34 बेंच लगाए, 23 बेंच लोकल लुधियाणा, बाकी सब डिवीजन पायल, समराला, खन्ना, जगराओं में लगाए। लोकल बेंचिस दे विच एक मैट्रीमोनियल डिस्प्यूट का, नहीं सॉरी एक फैमिली डिस्प्यूट जिन्हें प्योर डिवोर्स केसिस से
बाकी चार बेंचेस जिहड़े हन उह सिर्फ मैटरियल डिस्प्यूट जिवें खर्चे लैण दा होर करदा, एक लेबर डिस्प्यूट दा हो गया, तीन चैक बाउंसिंग दे केसिस हो गए, बाकी होर फुटकल केसिस बारे सारे बच गए। अगली लोक अदालत असी मोस्ट प्रॉबली फरवरी 'च लगावांगे। वैसे प्रोग्राम नैशनल लोक अदालत दा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट तो आएगा, उहदे अकॉर्डिंगली फिर तुहानूं आपां बिल्कुल लोगों का ध्यान हर बंदा चाहता भी मेरा झगड़ा निपटे। कोई बंदा अज की डेट के ना वो समा है ना वो अपने पैसे हैं भी वो अपना काम छड़ के लोक अदालत के काम छड़ के अदालतों के आए। हर बंदा अपना फैसला चाहता है, जल्दी चाहता है। लोक अदालत जो फैसला होंगे दोनों पार्टियां जित के जाएँ तो बहुत अच्छा रिस्पोंस मिल रहा है, तो मैं आस है भी अगों भी इदा ही मिले मिलता रहेगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है मीडिया पीपल लिए भी तुम ये पॉजिटिविटी समाज के लिया सकते हो, जो तुम वार बार खबर रिपीट करोगे, लोगों दसोंगे, कुछ सक्सैस स्टोरीज दसोंगे तो वह लोगों होर विश्वास भी बढ़ेगा तो होर फैसले होर वध होंगे। थैंक यू। हाँ जी सर, अज की जो लोक अदालत लगाई गई है नैशनल लैवल पर लगाई गई है जो कि मानयोग सुप्रीम कोर्ट के हुक्मों के तहत लगती है, ये लुधियाना डिस्ट्रिक्ट 34 बेंच ने पर लुधियाना सिटी के 23 बेंच से। अज की लोक अदालत जो मैक्सीम फैसले हुए हैं वो या तो मैट्रीमोनियल से डिस्प्यूट से बड़ा अच्छा लग्या, लड़कियाँ लड़के कई घर अपने बस गए द्वारा बस गए है, जिन्हों का नहीं जी मान लिया वो वापस अपने उन्होंने अपने वेस पार्ट कर ले है। फिर चलान से कंसर्निंग से जिन लोगों बहुत कई कई साल चलान पेंडिंग से उन्होंने पहली बार आकर चलान अपने भुगते हैं, चाहे वह कारपोरेशन के चाहे ट्रैफिक के चलान है, फिर एम एस सी टी के है, एक्सीडेंट ट्रिब्यूनल के है, जो लेबर कोर्ट के है, फिर चैक बाउंसिंग के केसिस से। मतलब अगर देखा जाए तो अज्द जो रश से लोगों का वो देखा लोगों का रुझान एक ऑल्टरनेटिव जी सर्विसिज है ने ऑल्टरनेटिव वे ना जो डिस्प्यूट एड्रेसल सिस्टम है उस लोगों ने अपनाना शुरू करता है और बार जी हैगी है। मैं अपने वालों अपनी पूरी एग्जैक्टिव वालों तो बार मैंबर वालों लोगों वधाई का पात्र समझदा लुधियाना लोगों और बड़ी ही मेहनत साढ़े जुडिशियल ऑफिसर ने की है जिन्हों की मेहनत का सदका अज जो है बहुत सक्सैसफुल लोक अदालत बनी गई है। थैंक यू। एज पर दी नालसा डायरेक्शनस 2018 की अजय लास्ट लोक अदालत लगाई गई है, तो लंडन डिस्ट्रिक्ट एंड सैशन जज श्री गुरबीर सिंह जी दिया डायरेक्शनस के गाइडलाइनस के अकॉर्डिंगली इतने टोटल 34 बेंच कॉन्स्टीट्यूट किए गए हैं, जिदे 23 बेंच हैड ऑफिस से 11 बेंचिज असी सब डिविजन के कॉन्स्टीट्यूट किए हैं। एंड विद द काइंड डायरेक्शन ऑफ सर वी हैव टेकन अराउंड 2800 केसिज इन द जे केसिज साढ़े पेंडिंग कोर्ट्स के 1500 के अराउंड जोड़े हैं साढ़े प्री लिटिगेटिव केसिज लाए गए हैं। तो जो अज का रुझेवा देखने आया है कि मोस्ट ऑफ द केसिज दे वर ऑफ द मैट्रीमोनियल डिस्प्यूट्स और द केसिज परटेनिंग टू द चैक बाउंसिंग या तो बैंक रिकवरी के रिगार्डिंग। बड़ा अच्छा लग रहा है कि अपने लंच टाइम तक ही सानू रिस्पोंस आया कि अराउंड 2 करोड़ तक की रिकवरी एक सिंगल कोर्ट वालों बैंक वाले केसिज हो गई है। तो इन चीज़ों तो पता लगता है कि जिन्हें लोक अदालत हैं दे आर वेरी सक्सैसफुल, तो लोगों को मैक्सीम जरा ये वाल आना चाहिए तो लोक अदालत लगवा के अपने केसिज डिसाइड करने चाहिए। जिला व सैशन जज गुरबीर सिंह जी और जिला कानूनी सेवा अथॉरिटी के मैंबर सैकटरी डॉक्टर गुरप्रीत कौर सीजम साहब की निगरानी थे हेठ जी लोक अदालत लगाई जा रही ने उन्हों का लोगों को काफ़ी ज़्यादा फायदा होंगे और बहुत बार देखा है किन्ने किन्ने सालों के जोड़े केस पेंडिंग पे होंगे या कई परिवारों के आपसी डिस्प्यूट पति पत्नी के होर चल रहे होंगे उन्होंने लोक अदालत की मध्यस्थता के नाल बड़े ही वधिया फैसले होंगे। तो कई बार देखा लोग इन्ने खुशी होंगे कि कई बार उन्होंने अखा के खुशी के आंसू भी देखे जाते हैं। मेरे हिसाब न लोक अदालत का बहुत बेनीफिट है तो यदा वो प्रचार मीडिया के राही होना चाहिए तो लोगों के होर जागरूकता होनी चाहिए है ताकि लोक अदालतों का वो फायदा लिता जा सके। कुल मिला के जे अज दियां असी लोक अदालतों के बारे गल करते हैं तो एक बहुत ही शलाघा योग उपराला सी लुधियाना दे जिला ते सैशन जज सरदार गुरबीर सिंह जी CJM ते कानूनी सेवावां लुधियाना दे जनरल सैकटरी डॉक्टर गुरप्रीत कौर ते उन्हां दी सारी ही टीम दे वल्लों लोगों नूं बहुत ही प्यार दे नाल ते बहुत ही चंगे ढंग दे नाल आपसी सहमति दे नाल उन्हां दे केसिस दा निपटारा कराउंदे लई कोशिश कीती गई ते नाल ही नाल इस नैशनल लोक अदालत दे दौरान 53 करोड़ 31 लख 70 हज़ार
429 ਰੁਪਏ ਦੇ ਅਵਾਰਡ ਪਾਸ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਸਤੀਆਂ ਅਤੇ ਜਲਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਅਦਾਲਤ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਾਬਲ ਸਾਬਤ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਆਦਰਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਖਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਵਾਇਸ ਆਫ ਏਸ਼ੀਅਨਜ਼ ਲੁਧਿਆਣਾ।